दोस्तों, ये लाल वाला भूत काले भूत का चॉकलेट का डब्बा लेकर भाग जाता है। काला भूत उसका पीछा करता है। लाल भूत पहुंच जाता है मालिक के पास और वहीं जमीन पर डब्बे को खोलकर बिखेर देता है। मलिक जग जाता है और पूछता है, क्या हुआ? लाल भूत बताता है, काला भूत ने डब्बा फेंक दिया। मलिक को गुस्सा आता है और जाकर काले भूत को बहुत मारता है। लाल भूत बहुत खुश होता है। फिर काले भूत बैठकर अपना पेप्सी पी रहा था। तभी लाल भूत जाकर उसका पेप्सी छीन कर भाग जाता है और मालिक के पास जाकर उसको दिखाने लगता है। काले भूत डर कर घर में भाग जाता है। फिर लाल भूत उस पेप्सी को बड़े ही शौक से पीते हैं। अगर यह वीडियो आप लोग को अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।